भाई रुको रुको, जब पत्नी बच्चे को देकर बाजार गई है उसके बाद वो संभाल तो लोगे ही ना। अरे हाँ हाँ, तुम बेफिक्र जाओ, इसे तो मैं संभाल ही लूंगा। ओह चुप हो जा बाबू, नहीं रोते, नहीं रोते, नहीं नहीं। पता नहीं कितनी देर में आएंगे, मैं रो रो के मेरा बुरा हाल कर दिया। ओहो